कि लोको पायलट को कैसे पता चलता है कि न्यूट्रल सेक्शन आने वाला है। तो भैया न्यूट्रल सेक्शन आने के 500 मीटर पहले एक वार्निंग साइन लगा होता है, इसके बाद 250 मीटर पहले एक वार्निंग साइन लगा होता है, उसके बाद एक साइन आता है जहां से इंजन की सप्लाई को बंद कर दिया जाता है, और जैसे ही न्यूट्रल सेक्शन क्रॉस होता है उसके बाद वापस से एक सिंबल बना होता है, उसको देख करके इंजन की सप्लाई को वापस चालू कर दिया जाता है। इसके बाद तीसरा सवाल कि जब पेंटोग्राफ इस न्यूट्रल सेक्शन पे जाता है तो कुछ समय के लिए सप्लाई कट होती है, और हम जब यात्रा करते हैं तो हमें तो पता ही नहीं चलता, क्योंकि भैया डिब्बे में क्या लगी होती है, बैटरी लगी होती है, और उस कंडीशन में बैटरी से हमें सप्लाई मिलती है, हमें पता नहीं चलता कि कब सप्लाई कट हुई।